यह तोता अपने बच्चों के लिए अमरूद लेकर जा रहा होता है। तभी अचानक तोते के चोंच से अमरूद छुटकर नीचे जमीन पर गिर जाता है और जलने लगता है। तभी तोता जल्दी से उस अमरूद पर पानी डालने लगता है और कुछ ही देर में वहीं से एक छोटा सा नन्हा पौधा निकलता है, जो कुछ दिनों के बाद बहुत बड़ा हो जाता है और उसमें ढेर सारे अमरूद भी लग जाते हैं। ये देखकर तोता बहुत खुश हो जाता है और तोता उस पेड़ से ढेर सारे अमरूद तोड़कर अपने बच्चों के पास ले जाने लगता है। इतना सारा अमरूद देखकर तोते के बच्चे खुश हो जाते हैं, लेकिन तभी तोता रोने लगता है, क्योंकि तोते के इतने मेहनत के लिए अभी तक किसी ने एक लाइक भी नहीं किया।